लगातार बरसात होने के कारण पंजाब में काफ़ी अधिक बरसात हो गई है और वहाँ पर बहुत बाढ़ आने के चांस बने हुए हैं। चंबल नदी में भी गेट आदि खोले जाने के कारण काफ़ी नदियों में उफान 24 घंटे में अधिक बरसात होने के कारण काफ़ी नदियाँ उफान पर हो गए। उफान से काफ़ी बाहर हो चुकी हैं। गाँव में अधिक पानी हो चुका है और बिशलपुर के डैम में भी अधिक पानी हो जाने के कारण सब में 3 दिनों से मध्य प्रदेश में भी अधिक बरसात हो रही है और रोड पर पानी आ चुका है और हवा का पुल भी अधिक डूब चुका है। और चंबल नदी, रिवर नदी और अधिक और भी गंगा नदी जैसे काफ़ी नदियाँ उफान पर है। इनमें बिशलपुर के डैम खोलने पर ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और अपने ज़िला या गांव का नाम कमेंट करके बताइए हमें और हमारी वीडियो लाइक करिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में वीडियो।